नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सब सीखेंगे एम्पलीफायर मशीन रिपेयर करना। देख सकते हैं आज हमारे पास जो एम्पलीफायर मशीन आई है यूनिवर्सल कंपनी की ये 80 वाट की एम्पलीफायर मशीन है। ठीक है, इस मशीन में दोस्तों हमारी क्या प्रॉब्लम आई है चलिए हम दिखाते हैं। ये हमारी मास्टर वॉल्यूम है और देख सकते हैं इसमें लो वॉल्यूम की प्रॉब्लम है। फुल वॉल्यूम देने पर भी हमारी साउंड जो है फट रही है, इसमें आवाज़ भी फट रही है और इसमें बहुत कम वॉल्यूम आ रही है। तो क्या प्रॉब्लम आई है चलिए मशीन को खोलते हैं और आप सबको हम ठीक करके दिखाते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम आई है। तो दोस्तों आप सभी से हमारी छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को अगर लाइक नहीं किए होंगे तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए हम पहले मशीन को हम खोलते हैं। ठीक है, तो एम्पलीफायर मशीन को हम खोल चुके हैं। देख सकते हैं मशीन में हमारी ये नया मशीन है दोस्तों, इसमें मैकेनिक एक बार भी हाथ नहीं लगाया है। तो चलिए हम अच्छी तरह से इसको चेक करते हैं पहले कहाँ से प्रॉब्लम आई है जिसकी वजह से तो मशीन से हमारी जो है दोस्तों बेस वॉल्यूम हमारी काम नहीं कर रही तो यहाँ हमारी जो बेस वॉल्यूम ये काम नहीं कर रही। ठीक है, तो चलिए हम बेस वॉल्यूम को चेंज करते हैं और यहाँ से हम मास्टर वॉल्यूम को भी चेंज करेंगे। ठीक है, और फिर हम दोबारा देखते हैं इस मशीन में साउंड बढ़ती है या नहीं। और यहाँ से जो प्रीसेट लगा हुआ है ये प्रीसेट भी हमारी काम नहीं कर रही है। ठीक है, इसे भी हम चेंज करेंगे। तो चलिए यहाँ हमें वॉल्यूम जो है 10K का 100K का वॉल्यूम मिला है, तो 100K का ही हम वॉल्यूम इसमें सेट करेंगे। चलिए एक वॉल्यूम हम लगा के इसमें देख लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ जो है बेस की वॉल्यूम जो है हम चेंज कर चुके हैं। ये बेस की वॉल्यूम हमारी पूरी तरह से अब ठीक हो चुका है। ठीक है, और यहाँ 100K का लगा था हम उसमें हम लगा चुके हैं। अब जो है हमारे यहाँ मास्टर वॉल्यूम में हमें 10K का वॉल्यूम जो लगा हुआ है यहाँ देख सकते हैं, इसे भी हम एक नया लगा करके आप सबको साउंड जो है हम सुनाते हैं। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम ये दोनों वॉल्यूम को चेंज कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ से हम मास्टर वॉल्यूम और बेस वॉल्यूम दोनों को हम चेंज कर चुके हैं। अब चलिए इसकी हम क्वालिटी आपको सुनाते हैं, क्योंकि इस वॉल्यूम में देख सकते हैं जो है कोई मैकेनिक इसमें ऑयल दिया था जिसकी वजह से हमारी वॉल्यूम काम नहीं कर रही थी। ठीक है, और इस वॉल्यूम में भी हमारी पूरी तरह से ऑयल लगा हुआ है, देख सकते हैं बाहर निकला हुआ है। ठीक है, तो अब चलिए हम इसको ऑन करते हैं। ठीक है, तो पावर ऑन। तो देख सकते हैं पूरी तरह से हमारे क्लियर सभी वॉल्यूम काम कर रही है। ठीक है, क्लीन आवाज़ आ चुकी है। तो ये था दोस्तों आपकी, अगर मशीन में इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है तो दोस्तों ये वॉल्यूम का ही प्रॉब्लम हो सकता है। तो वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को एक लाइक करते हुए नोटिफिकेशन घंटी ऑल पर सेट कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही टॉपिक लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।